नमस्कार। आज हम बात करेंगे एच पाइलोरी इन्फेक्शन के बारे में। हेलिकोबैक्टर पाइलोरी जिसका पूरा नाम है, ये गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स में ज़्यादा होता है। एपिगैस्ट्रिक पेन, ब्लोटिंग, बर्पिंग, नौशिया, वोमिटिंग या वेट लॉस हो रहा है, खाने का मन नहीं करता है, तो यह हो सकता है कि आपको एच पाइलोरी का इन्फेक्शन हो। सिंपल सा टेस्ट एंडोस्कोपी, और एंडोस्कोपी के टाइम पे आरयूटी रैपिड यूरियस टेस्ट करके इसको डायग्नोस कर सकते हैं। और इसका 14 डेज़ का ट्रीटमेंट होता है, उसके बाद मेंटेनेंस थेरेपी चलती है। बहुत सिंपल ट्रीटमेंट है, बड़ी बड़ी सीरियस कॉम्प्लिकेशन से आप बच सकते हैं। धन्यवाद।